संसार में कोई ऐसा दूसरा शब्द बना भी है क्या जिसकी आवृत्ति बदलने पर जिसका अर्थ और भाव दोनों बदल जाए? एक बार कहो राम तो संबोधन है, दो बार कहो राम राम तो अभिवादन है, तीन बार किसी घटना पर निकल जाए राम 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 तो संवेदना है, बार बार कहो तो संकीर्तन है, कहते रहो तो साधना है, साधना की निरंतरता हो जाए तो सिद्धि है, और राम नाम की सिद्धि मिल जाए तो जिंदगी की सार्थकता है।